सो रहे हैं, गहरी नींद में हैं और खर्राटे चल रहे हैं। आपको पता है प्रकृति द्वारा दिया गया प्राणायाम है ये किसी किसी को ही मिलता है। इस प्राणायाम को भस्त्रिका प्राणायाम कहा जाता है। इस क्रिया को भस्त्रिका प्राणायाम किया जाता है। जो खर्राटे लेते हैं उनको प्राणायाम प्रकृति ने ही दिया है। किंतु इस प्राणायाम का सदुपयोग कैसे करें हम जान लीजिए इस वीडियो से। इस प्राणायाम का सदुपयोग गहरी निद्रा में जब खर्राटे आते हों हमें पता नहीं चलता है, किंतु ये हमेशा ध्यान रखें कि सुबह उठकर आपको कुंभक पूरक और रेचक नामक प्राणायाम भी अवश्य करना है और भगवान का नाम स्मरण अवश्य लेना है। हर हर महादेव।